नमस्कार मित्रांनो, आज आपण शिकूया साऊंड ऑफ लेटर्स, अक्षरांचा आवाज। लेटर ए, लेटर ए चा आवाज ए। लेटर बी, लेटर बी चा आवाज ब। लेटर बी चा आवाज ब। लेटर सी, लेटर सी चा आवाज क। लेटर सी चा आवाज क। लेटर डी, लेटर डी चा आवाज ड। लेटर डी चा आवाज ड। लेटर ई, लेटर ई चा आवाज ए। लेटर ई चा आवाज ए। लेटर एफ, लेटर एफ चा आवाज फ। लेटर एफ चा आवाज फ। लेटर जी, लेटर जी चा आवाज ग। लेटर जी चा आवाज ग। लेटर एच, लेटर एच चा आवाज ह। लेटर एच चा आवाज ह। लेटर आय, लेटर आय चा आवाज ई। लेटर आय चा आवाज ई। लेटर जे, लेटर जे चा आवाज ज। लेटर जे चा आवाज ज। लेटर के, लेटर के चा आवाज क। लेटर के चा आवाज क। लेटर एल, लेटर एल चा आवाज ल। लेटर एल चा आवाज ल। लेटर एम, लेटर एम चा आवाज म। लेटर एम चा आवाज म। लेटर एन, लेटर एन चा आवाज न। लेटर एन चा आवाज न। लेटर ओ, लेटर ओ चा आवाज अ। लेटर ओ चा आवाज अ। लेटर पी, लेटर पी चा आवाज प। लेटर पी चा आवाज प। लेटर क्यू, लेटर क्यू चा आवाज क्व। लेटर क्यू चा आवाज क्व। लेटर आर, लेटर आर चा आवाज र। लेटर आर चा आवाज र। लेटर एस, लेटर एस चा आवाज स। लेटर एस चा आवाज स। लेटर टी, लेटर टी चा आवाज ट। लेटर टी चा आवाज ट। लेटर यू, लेटर यू चा आवाज अ। लेटर यू चा आवाज अ। लेटर व्ही, लेटर व्ही चा आवाज व्ह। लेटर व्ही चा आवाज व्ह। लेटर डब्ल्यू, लेटर डब्ल्यू चा आवाज व। लेटर डब्ल्यू चा आवाज व। लेटर एक्स, लेटर एक्स चा आवाज क्स। लेटर एक्स चा आवाज क्स। लेटर वाय, लेटर वाय चा आवाज य। लेटर वाय चा आवाज य। लेटर झेड, लेटर झेड चा आवाज झ। लेटर झेड चा आवाज झ। असेच नवनवीन व्हिडिओ
बघण्यासाठी या चॅनलला लाईक आणि सबस्क्राईब करायला विसरू नका. धन्यवाद.